मेरा रंग सावला वो भक गोरी थी, मैं मिट्टी की गुल्लक वो हाई सिक्योर्टी की तिजोरी थी, मैं ठेट देशी गवार वो हाई क्लास की छोरी थी, मैं फटी हुई कमीज, वो ड्रेस बिलकुल को रही थी, मैं प्लास्टिक का रस्टा, वो रेसम की डोरी थी, मैं पूस की ठंडी रात, वो फागुन की हो रही थी, वो चांद की चकोरी थी, चकोरी जो होता है वो चांद के पाने की चाहत में फणा हो जाता है, मैं कौय की काय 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 कोया जो करता मैं कौय की काय काय वो मा की मीठी लोरी थी मैं स्टील की चम्मच वो चांदी की कटोरी थी मैं वेश्वाद पत्थर मैं वेश्वाद पत्थर वो नमक लाहोरी थी मैं तो यूजले सी था वो कुछ काम की तो धी कम से कम कि अ मैं डेवठान का गेरू वह स्रिपल उस्तमाल किरेंग। मैं देवठान का गेरू, वो स्रंगार की रोरी थी, मैं डाकूओं की लूट, डाकूओं लूटते हैं बहुत नर्दी तरीके से, मैं डाकूओं की लूट, वो दिलों की चोरी थी, मेरा प्यार उसे स्विकार कहां, मेरा प्यार उसे स्विकार कहां, कंगाली उसकी किस्मत में थोड़ी थी फिर उसके बाद मेरी लगई भाई फिर मेरी साधी भी हो गई तेरे साथ होने से तेरे साथ होने से तुझसे ही मुझे को चाहत बड़ी है तेरे साथ होने से जिन्दा हूँ मैं क्योंकि तू जिन्दगी है तेरे बिना जिन्दगी आफत बड़ी है तेरे साथ होने से तू है तो मुझे को फिकर है सब की नहीं तो मुझे किसी की क्या ही पड़ी है तेरे साथ होने से देखू जिधर भी मैं बस नजर तू ही आती है देखू जिधर भी मैं बस नजर तू ही आती है देखने को वैसे चाहे पूरी दुनिया बड़ी है तेरे साथ होने से तू साथ होती है तो वक्त ठहर जाता है देखने को चाहें हर दम चलती घड़ी है तेरे साथ होने से राहत बड़ी है मुम्किन जिसे पाना ख्वाब मैं भी ना था वही अपसरा मेरे साथ में खड़ी है तेरे साथ होने से ऐसा लगता है ऐसा लगता है मैं साइद किसी को जानता नहीं थोड़ा संजीता सा मेसेज आप लोग समझने को सिसकरना कभी जो मेरे हर सुक दुख में सरीक थे अपनों की तरह ऐसा क्या हो गया है उन्हें मैं देखने लगा हूँ गेरों की तरह ये जो नफरत फैला रहे हैं हर गाउगली और घर में आने वाली पीडियों को विवस कर रहे हैं जीने के लिए डर में कभी सोचना इस सब का परिणाम क्या निकलेगा जलता हुआ जब यह अपना गुलिस्तान दिखेगा पूछोगे जब खुछ से इस सब का जिम्मेदार कौन है पाओगे औरों को गद्दार कहने वाले तुमसे बड़ा गद्दार कौन है जले हुए सहर में अपना घर पैचानोगे कैसे क्योंकि जले हुए घरों की राखों की सब राखों के रंग होंगे एक जैसे यह सब तुम अब भी रोख सकते हो रोख लोख खुद को अगर रोख सकते हो दन्यवाद